नमस्कार आपण मानक ओडिया कथा यूट्यूब चैनल रे बहुत बहुत स्वागत करुच्ची फ्रेंड्स आपंकर ना जब आर स्टार्ट होती आपंकर गर्लफ्रेंड बा बॉयफ्रेंड ना जब आर स्टार्ट होती आप जानवा चाहते कि से प्रेम वाला केमी तेज ये वीडियो खास आपण कारण फ्रेंड्स आज भिडियो टॉपिक होची कि आर नामर लोक मैंने प्रेम वाले केमी होता तेणुकर फ्रेंड्स आप जानवा चाहते वीडियो को प्रथम सुचपन न देखिए फ्रेंड्स वीडियो भल लगे फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करेंगे शेयर करेंगे और निहाती कमेंट कर जानवे कि आपको वीडियो के केमी लगे तो चलतु देखा आर नामर लोक मैंने प्रेम वाले केमी होता फ्रेंड्स आर नामर लोक मैंने प्रेम को महत्व दे था निजर संपर्क को लेकिन सीरियस था कारण एम को छलना प्रेम जमा पसंद नुह आर नामर लोक मैंने सत्य और निष्ठावान होता ये लोक मैंने क्या धक्का देवा कथा भावते ना और धक्का खाया जमा पसंद भी करते ना आर नामर लोक मैंने बेसी रोमांटिक हो न था किंतु ए माने जहाँ सब प्रेम संपर्क रखते पूरा हृदय दे करते और पालन करते आर नामर लोक मैंने बहुत जल्दी प्रेमर पड़ते नहीं करते नहीं जेपर्यंत सामने थिबा लोक विषय भल भाव जानी ना यही लोक मैंने देखार भल अट्राक्टिव होता सब फ्लटी भी होता फ्लट करते किंतु संपर्क प्रति विश्वस्त होता विश्वास रखी था आर नामर लोक मैंने भल प्रेमी होता यही लोक मैंने निजर प्रेम को क्या भी बांटती नहीं आर नामर लोक मैंने निजर साथी को भावी चिंती बाछि था यही लोक मान भितर गोटे दुर्बलता अच्छी जहाँ हूँ मैंने टी इमोशनाल होता बेले बेले एमाने इमोशनाल होई अन्य लोकर मिटा मिटा कथार आसी जाती एवं खराब निष्पत्ति नहीं था ये कारण एम को प्रेम दुख दे थाए बेले बेले कारण हेतु एमाने प्रेम धोखा भी खाई था धोखा खाइला पर एमाने कहा पर एते जल्दी विश्वास भरोसा कर न थांते धोखा खाइला पर एमाने द्वितीय थर प्रेम करने कम संभावना थाए निजर साथी प्रति टिके बेले बेले रागती किंतु बेस समय रागती ना निजर साथी प्रति विश्वस्त रुहति तासह निजर साथी को हृदय दे भल पाते निजर साथी प्रति अधिक आटाचमेंट हेतु बेले बेले मैंने निजर साथी को डाउट करते साथीर सबू खबर हासिल करते बहुत सहज भाव और बहुत जल्दी करते किंतु एमानकर जोड़ी बहुत भल और बहुत सुंदर होता है फ्रेंड्स ये आर नामर लोक मैंने प्रेम केमिति होता आशा करते फ्रेंड्स वीडियो आपको बहुत भल लगे फ्रेंड्स वीडियो भल लगे फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करेंगे शेयर करेंगे और आमको निहाती कमेंट कर जानवे कि वीडियो आपको केमिति लगे फ्रेंड्स वीडियो द्वारा बहुत